क़यामत के दिन ये 3 लोगों की नमाज सबसे पहले रिजेक्ट कर दी जाएगी। क़यामत के दिन लाखों लोग नमाज लेकर आएंगे, लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जिनकी नमाज सीधे रिजेक्ट कर दी जाएगी। सोचो जरा, जब अल्लाह के सामने खड़े हो और नमाज ही कबूल ना हो, कितना डरावना होगा वो लम्हा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 लोगों की नमाज क़यामत के दिन सबसे पहले रद्द कर दी जाएगी। पहला, वो आदमी जो अपनी माँ बाप की नाफरमानी करता है, क्योंकि जो अपने वालिदैन को नहीं मानता उसकी इबादत अल्लाह के दरबार में बेअसर होती है। दूसरा, वो जो नमाज तो पढ़ता है लेकिन दिल में रिया यानी दिखावा रखता है, वो सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए सजदा करता है, अल्लाह के लिए नहीं। और तीसरा, वो जो किसी का हक खा जाता है, जुल्म करता है और फिर बेफिक्री से नमाज पढ़ता है। ऐसी नमाजों से अल्लाह बेपरवाह है, क्योंकि नमाज सिर्फ झुकना नहीं, दिल का तस्लीम होना है। क्या आप